दक्षिण कश्मीर में त्राल के गुलाब बाग क्षेत्र में एक सरकारी स्कूल पिछले 4 साल से मरम्मत का इंतजार कर रहा है। स्थानीय लोगों के अनुसार गुलाब बाग का प्राथमिक विद्यालय 2017 में क्षतिग्रस्त हो गया था, जिसके पानी से कई हिस्से बह गए थे, जिससे छात्रों के लिए अपनी पढ़ाई को पूरा करना मुश्किल हो गया था। निवासियों ने मामले में संबंधित अधिकारियों से तत्काल हस्तक्षेप करने की मांग की है और मांग की है कि उनके गांव में स्कूल को फिर से शुरू किया जाए। जियो अवंतीपोरा मोहम्मद यूसुफ ने कहा कि उन्होंने कुछ ग्रामीणों से मुलाकात की और स्थानीय लोगों के सहयोग से जल्द ही गांव में स्कूल को फिर से शुरू करने की पूरी कोशिश करेंगे। जो सैलाब आए वो तो सारे कश्मीर में आ गए, जिसका आफत जो है वो सब हमको भुगतना पड़ा, जिसमें हमारे गुलाब बाग के स्कूल को भी जो है सैलाब के जद में आके वो बह गए थे। इसके बाद जो है हमने रेंटेड बिल्डिंग वहाँ पे तैयार किया था, उसी में स्कूल चल रहे थे। लेकिन बदकिस्मती से 2016-17 में जो एजुकेशन मिनिस्टर, उस वक्त के एजुकेशन मिनिस्टर ने एक ऑर्डर निकाला था, जहाँ भी रोल कम होगा उनको दूसरे स्कूल के साथ कलेक्ट करें। स्कूल को हमें रीओपन करने के लिए कोई मुश्किल नहीं होगा, क्योंकि हम ये आसानी के साथ कर सकते हैं। लेकिन इसमें कुछ कंडीशन रखा हुआ है गवर्नमेंट ने, जो मतलब 27 तारीख को मैंने एक ऑर्डर किया हुआ था, जिस ऑर्डर में ये लिखा हुआ है कि हमने एक टीचर को वहाँ पे डिप्यूट किया है। मैंने उसको कहा है कि आप एनरोलमेंट ड्राइव करें, हर घर में जाए, औकाफ वालों के साथ बात करें, वहाँ के जो मुअज़्ज़िज़ लोग हैं उनसे बात करें। अगर मेरा ज़रूरत पड़ा तो मैं भी जाऊँगा, मैं भी उनसे बात करूँगा। अगर हमें बच्चे आए वहाँ से 1st से 5th तक, अगर कम से कम 20-30 बच्चे अगर आ जाए तो हम फिर उस स्कूल को फिर ओपन कर सकते। हम इंशाल्लाह बहुत अच्छी तरह, पहले से भी अच्छी तरीके से हम उस स्कूल को चलाएंगे। सिर्फ शर्त यही है, इस वक्त फिलहाल हमने रेंटेड बिल्डिंग का भी हम कर लेंगे, बाद में जो है हम गवर्नमेंट बिल्डिंग भी वहाँ पे बना लेंगे, जहाँ पे अच्छा जगह